अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। क्या नाम है आपका? गुलाम कासिम सर। कहाँ से आए आप? मैं रहमियार खान से हूँ। अच्छा, तो आपको मसला क्या था, तकलीफ़ क्या थी आप? मसला सर, मैं 15 साल के पहले मतलब कि स्लिप हुआ था बारिश के दौरान। ठीक है। तो उसका मुझे दर्द था यहाँ पे गर्दन में, गर्दन के में। मोरों में मसला जी आ जी, रहा है। मैंने बहुत इलाज करवाया, सऊदीया से मैंने इलाज करवाया। ठीक अभी है। भी मैं सऊदीया से आपकी वीडियो देख के मैं घर नहीं गया। मैं अच्छा इधर ही आपके पास आया हूँ सीधा। अच्छा मैं घर नहीं गया अभी, अच्छा अच्छा। मैं सीधा इधर आपके पास आया हूँ। ठीक है। तो आपको फ्रोजन शोल्डर भी हो रहा था जी ना, तो जी जी उसकी वजह से जी जी बाजू की मूवमेंट कम जी थी। जी जी। ठीक है। अभी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा हूँ, बहुत अच्छी फील कर रहा हूँ। अब आप 100 में से क्या महसूस कर रहे हैं, आप अभी कितना बेहतर हैं? 100 में 95% मैं मतलब कि बिल्कुल फील कर रहा हूँ। 2 दिन अच्छा के अंदर? जी, 2 दिन के अंदर बगैर दवाई के, बगैर बगैर दवाई। ऑपरेशन जी जी के, जी बगैर टीकों के? जी, माशाल्लाह आपका रवैया भी अच्छा है, आपका इखलाक भी अच्छा है, आपके स्टाफ का इखलाक भी अच्छा है। थैंक खाना यू, शाना बहुत ये मेहरबानी। वो बहुत बेहतरीन बहुत देते हैं। मेहरबानी, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। जी इसमें आपने अभी कोशिश करनी है, एहतियात रखनी है, जी जी ठीक है ना? जी सर। बाकी जिन लोगों को भी मोरों के मसले हैं, जैसे अब अक्सर लोग वीडियोस देखते हैं ना, तो अक्सर लोगों को लगता है जी वीडियो फेक होती हैं। जी ठीक है, जी। तो आपके साथ यहाँ बाकी मरीज भी थे नहीं, कल? मेरे पास मोबाइल में वीडियो, मैं वो दिखा देता हूँ आपको, वो जी, वीडियो देख के मैं आपके पास आया हूँ। ठीक है। अभी आपके साथ जो मरीज थे जो कल आए थे, उनकी कैसी तबीयत? उनकी तो वो बिल्कुल लाठियों के साथ आए हैं, बैसाखियों पे आए थे बैसाखियों में कल? आए हैं, अभी हाँ जी। माशाल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। जी, अभी उन्होंने भी रिव्यू दिया है जी इससे जी पहले, जी उनसे जी भी हमने जी रिव्यू जी। लिया है, तो वो भी माशाल्लाह वो भी कह रहे हैं कि मैं 95% बेहतर हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ पर ये है कि रिजल्ट्स आपके सामने हैं, सारी चीज़ें आपके सामने हैं, और जी जो आप वीडियोस में देखते हैं, अल्लाह का करम है कि आपको वो रिजल्ट्स अल्लाह ताला जी देता जी, है, बिल्कुल ठीक है ना? बिल्कुल। तो बाकी लोगों के लिए आपको मशवरा देना चाहें, आप बस दे मैं तो सकते हैं। बोलता हूँ कि ये ऑपरेशनों से बेहतर है, दवाइयों से बेहतर है, आप डॉक्टर साहब के पास जाएं। इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छा होगा, मतलब कि बहुत अच्छा अच्छे इलाज रिजल्ट्स ट्रीटमेंट होगा, मिलेंगे रिजल्ट इंशाल्लाह। मिलेगा। ठीक है ना जी, बाकी अल्लाह आपको सेहत दे, इंशाल्लाह दुआओं में याद रखें, इंशाल्लाह। ठीक है? अभी अपने घर जाएं, मिलें बच्चों से, लेकिन अभी रेस्ट करना ज़रूरी है, ठीक है ना? जी जी। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।